ये आता है इस प्रकार से सिस्का का, जो आप सबको पता है। और ये है कुछ स्पेसिफिकेशन यहाँ पे, ऐसे ये हर तरीके का प्लग इसमें सपोर्ट है, वही दिखा रहा हूँ। और कुछ वोल्टेज डिटेल्स है यहाँ पे। ये इसको मैंने कट किया है यहाँ से फाइनली, तो यहाँ से निकालेंगे। ये वायर जो है ये मैंने मेजर किया है, ये 80 इंच का है। और यहाँ पे हमने मेन लाइन पे कनेक्ट कर दिया है। और इसके बाद देखते हैं, ये लाइट आपको ब्लिंक होता हुआ दिखेगा, लेकिन ये फिक्स्ड है। इसका आर्थिंग टेस्ट करेंगे। ये मतलब सही है इन दोनों में, सही है, सही है, सही है। सही है। जल्दी से थोड़ा प्लग साइज देख लेंगे। ये ये भी बीच में आ सकता है, इसको निकाल के इसको डाल सकते हैं। शुक्रिया शॉर्ट वीडियो को देखने के लिए। मेनली इसमें आर्थिंग दिखाना था मुझे। ये निकाल दिया, थोड़ा अंदर से देख लेंगे। पहले कुछ आवाज़ आ रहा है।